हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। एंड ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, तो बिना स्किप किए मेरी पूरी बात ध्यान से सुनिएगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं अपने डेली लाइफ रूटीन एंड स्टडी मोटिवेशन में टाइपिंग टेस्ट को इंक्लूड करके वीडियो अपलोड करती हूँ। अगर आप लोग मेरा शॉर्ट्स नहीं देखते हैं तो ज़रूर जाके देखिएगा। तो चलिए सीधे पॉइंट पे आते हैं। ये टाइपिंग टेस्ट जो आप सब लोग को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये यूपी पीसीओ मतलब यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए है, जो आप लोग के लिए बहुत ही खास होने वाली है। और यूपी पीसीओ में जिसमें इंग्लिश टाइपिंग तथा हिंदी टाइपिंग दोनों करनी होती है। और इंग्लिश टाइपिंग के लिए आपको 15 मिनट्स में 500 वर्ड्स लिखने होते हैं, जिसमें आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 30 वर्ड पर मिनट। और हिंदी के लिए 15 मिनट में भी 500 वर्ड लिखने होते हैं, जिसमें आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 25 वर्ड पर मिनट। शुरुआत में तो मेरी स्पीड थोड़ा कमी आती थी, जैसे कि 50 से 20 वर्ड पर मिनट आती थी, लेकिन मैंने कंसिस्टेंसी एंड स्मार्ट एनालिसिस से रेगुलर प्रैक्टिस किया और मेरी स्पीड 30 प्लस चली गई। और वैसे तो जब मैं यूपी पीसीओ का एग्ज़ाम देती हूँ, टेस्ट देती हूँ टाइपिंग वाला, तब भी 30 प्लस 32 33 ही जाती है। और मेरा भी थोड़ा स्टार्टिंग है, लेकिन मैं नॉर्मली ऐसे करती हूँ तो 40 प्लस जाती है। तो आप सभी को लोग को बता दें कि अगर आप लोग भी तैयारी कर रहे हैं तो साथ में टाइपिंग टेस्ट भी करते रहिए। आप भी अपनी टाइपिंग स्पीड मेरे साथ बढ़ाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा वीडियो अच्छी लगी तो। और जल्द ही नेक्स्ट गाइडेंस का वीडियो अच्छे से अपलोड करूँगी, क्योंकि मेरा ये फर्स्ट वीडियो था। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। एंड अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।